बार फिर से आपका डियर यश पांडे यूट्यूब चैनल पे बेहतरीन स्वागत है। आज हम एक और बहुत ही ज़्यादा तगड़ा वीडियो के आए हैं आप लोगों के लिए। इस बार है कंपैरिजन ज़ेब्रोनिक्स ज़ेब-काउंटी 1। गलत लग दिया है, एक मिनट, अब सही है। ज़ेब्रोनिक्स ज़ेब-काउंटी 1 के साथ D2, मतलब ये तीनों मॉडल जो ज़ेब्रोनिक्स काउंटी के नाम से लॉन्च हुए हैं, इन तीनों के बीच में आपस में ही कंपैरिजन। सारे स्पीकर आपको 600 के आसपास ही मिल जाएंगे। चलिए देख लेते हैं इसमें सबसे बेस्ट आपको कौन सा मिलेगा। लेटेस्ट वाला वो है, उससे जस्ट पहले ये लॉन्च हुआ था, तो इनका सबसे ज्यादा फेवरेट मॉडल है जो कि ज़ेब-काउंटी 1। ज़ेब-काउंटी जो 1 है साइज में इन सबसे छोटा है, सबसे बड़ा फिलहाल ज़ेब-काउंटी 2 लग रहा है। ये देखने में बहुत ज्यादा सुंदर है। तो इन सब का इंडिविजुअल वीडियो मैंने डाला हुआ है चैनल पे, सबका एकदम तकड़े से टीयर डाउन किया हुआ है। इसके अंदर कौन सी आईसी वगैरह लगी है सब हमने देखा हुआ है। वीडियो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम। अबे सुन बेचने आगे का सीन गरम करूँ। जिनको लगता मैं बचकाना पहले उनको नरम करूँ। उनको लगता बस प्यारा सा लिखना जानता मैं शायर। नंगा करने बैठा मैं बिल्कुल ना शर्म करूँ। पहले क्लियर करूँ कौन हूँ मैं, कहाँ से टक्का बीच में फाइल काटू सीन में था 5 साल से नींद में। हर भीड़ में कभी तो रुकना सीखा नहीं, भीड़ में जो सोच रोक लेगा उसका दूर भरम करूँ। कहते लगता ना रहा तू, लगता स्टाइल तेरा खास ना। पन्नों पे लिखती दास्ता बता दूं मेरे पास क्या बेस्ट है। ये गलत फहमी क्लियर करते आज। हाँ तू आसमां तू ले तुझको ही चीनी तू मैं बादशाह। कहते तू होता कौन है कहने वाला, कहते कौन बातें तेरी सुनने वाला। मुझको ना लेना देना इससे जितने नकली बैठे घर पे सबको एक साथ किया। एक साथ किया। Inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. 'Cause I'm the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ज़्यादा ना साउंड सबसे ज़्यादा मेरे को इसकी लग रही है, लेकिन इसकी थोड़ी सी आवाज़ जैसे डिस्टॉर्ट हो रही है। सब में से अगर आप सजेशन मानेंगे कि कौन सा लेना चाहिए, मेरे हिसाब से Zeb-County 3 लेना चाहिए। तीनों में वॉटेज भी 3 ही है, लेकिन इसे देखिए पोर्टेड में बना हुआ है, एयर वेंट दिया हुआ है। जब बेस बजेगा तो यहाँ से एयर भी पास होगा, तो उसका बेस थोड़ा सा ज़्यादा डीप आएगा। आप देख सकते हैं वैसे रेट तो सबका 600 रुपये के आसपास ही आपको मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।